सब्जेक्ट ब्रीफ और आज हम GM3071 ऑर्बिट 2 पिन फ्लेक्स बॉक्स का रिव्यू और अनबॉक्सिंग करेंगे। ये मैंने अमेज़ॉन से ख़रीदा है 358 रुपीज़ में। तो चलिए इसको पहले खोल लेते हैं। इससे फ्लेक्स बॉक्स या फिर यूनिवर्सल एक्सटेंशन कॉर्ड भी कहा जाता है। ये GM कंपनी का है और आप देख सकते हैं कि इसका बिल ये है। अमेज़ॉन की डिलीवरी पैकिंग अच्छी है, पर बॉक्स एक वाइब्रेंट रेड और ब्लैक कलर के साथ आता है। पैकिंग तो अच्छी है, पर नीचे से थोड़ी वीक पैकेजिंग दी गई है। आगे आप वीडियो में देख सकते हैं कि इसका व्यू कैसा है। चलिए बात करते हैं इसके फीचर्स के बारे में। इसमें 5 मीटर की केबल दी गई है और अल्ट्रा स्मूथ रोटेशन मिल जाता है। इसके साथ एक पावर इंडिकेटर और एक इंटरनेशनल सॉकेट भी मिल जाता है। इसका प्राइस तो 330 लिखा है, पर मैंने इसे 358 रुपीज़ में ख़रीदा है। एक्सटेंशन कॉर्ड की फ्रीक्वेंसी 60 हर्ट्ज़ है। डिवाइस की वोल्टेज कैपेसिटी 240 वोल्ट्स है और इसका डिज़ाइन अर्गोनॉमिक है। स्मूथली रोटेट भी हो जाता है। मुझे इसका डिज़ाइन और बिल्ड काफ़ी अच्छा लगा। 2 पिन प्लग आपको मिल जाता है। अगर आप इसे एक ट्रैवलर के हिसाब से यूज़ करना चाहते हैं तो ये अच्छा ऑप्शन है। डिवाइस फुल्ली मेड इन चाइना है। प्लग पे GM की ब्रांडिंग दी गई है। यहाँ पे आपको 2 पिन और एक इंटरनेशनल सॉकेट मिल जाता है। अभी मैं इसे प्लग कर देती हूँ जानने के लिए कि डिवाइस ठीक से चल रहा है या नहीं। परफॉर्मेंस अच्छी है। 1 ईयर की वारंटी भी दी गई है। मोबाइल चार्जर और 3 पिन प्लग आप एक साथ प्लग इन नहीं कर सकते, पर आपको एक अच्छी खासी एक्सटेंशन मिल जाती है। अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है।